XUV700 गाड़ी है ये 80,000 किलोमीटर वाली, जो 80,000 किलोमीटर पे इसका एयर फिल्टर भी हम रिप्लेस करेंगे। देख सकते हो फ्रेंड, इसका एयर फिल्टर जो लाइन है इनटेक की, जो कितनी डस्ट से भरी हुई है, जो मैंने अच्छे तरीके से क्लीन कर दिया है फ्रेंड्स, देख सकते हो। इस तरह का काम करवाने के लिए अच्छे तरीके से अच्छे मैकेनिक से आप संपर्क कर सकते हो और समय समय पर इसका एयर फिल्टर साफ़ करवा सकते हो हर गाड़ियों का, जो आगे जाके दिक्कत परेशानी ना हो गाड़ियों में। देख सकते हो कितनी डस्ट है भरी इस गाड़ी में, और एयर फिल्टर हमने इसका न्यू डाल दिया, जो आगे जाके गाड़ी में प्रॉब्लम ना आए। इसकी कंडीशन देख सकते हो कितनी बुरी हालत हो चुकी है, जो हमने एयर फिल्टर इसका रिप्लेस कर दिया। और इसका टर्बो फेल हो सकता था, जहाँ इंजन में प्रॉब्लम आनी शुरू हो सकती थी, जो हमने एयर फिल्टर हर सर्विस में मैं चेक करता हूँ, अच्छे तरीके से नीट एंड क्लीन करता हूँ, जो आप लोकल वर्कशॉप या सर्विस सेंटर में अच्छे तरीके से इस तरह काम करवा सकते हो।